हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको कफ, कोल्ड, फीवर और जनरल इन्फेक्शन अगर बॉडी में कुछ हुआ है तो उसका ट्रीटमेंट बताने जा रही हूँ। जैसे कि अभी सीजन चेंज हो रहा है, सीजन चेंज होते हुए बहुत फीवर आता है या कफ कोल्ड होता है, तो आप ये वाले पॉइंट्स जो हैं वो अप्लाई कीजिए। इसके लिए आपको एक ब्लैक कलर का स्केच पेन चाहिए, एक स्काई ब्लू कलर का चाहिए और एक जो स्केच पेन है वो आपको ग्रीन कलर का चाहिए। सबसे जो दोनों हाथ हैं, दोनों हाथ की इंडेक्स फिंगर में आप ऊपर के साइड जोड़ में ब्लैक कलर लगाएंगे इस तरीके से। स्मॉल फिंगर में भी आप ब्लैक कलर लगाएंगे, दोनों हाथ की, इस वाले हाथ में भी आप ब्लैक कलर लगाएंगे फर्स्ट जॉइंट में। इसके बाद में आपको चाहिए ग्रीन कलर का स्केच पेन। अभी आप जब ग्रीन कलर का स्केच पेन लेकर के ये जो दूसरा जॉइंट होता है, इस जॉइंट में आप ग्रीन कलर का स्केच पेन लगाएंगे। इसी प्रकार से स्मॉल फिंगर में भी आप यहाँ पे ग्रीन कलर के स्केच पेन से पूरी रिंग बना देंगे गोल। सेम इस हाथ में भी आप ग्रीन कलर के स्केच पेन से फुल रिंग बना देंगे। और जो तीसरा लास्ट पॉइंट होता है वो है स्काई ब्लू कलर। यहाँ जो थर्ड जॉइंट है इसमें आप स्काई ब्लू कलर से पूरा ऐसा राउंड बना देंगे थर्ड वाले जॉइंट में। बोथ हैंड में इंडेक्स फिंगर एंड लिटिल फिंगर में करना है ये ट्रीटमेंट आपको। ये देखिए, ये आप लगाइए जब भी आपको फीवर हो, इन्फेक्शन हो, आप ये वाले पॉइंट्स लगाइए और अपने फीडबैक मुझे शेयर कीजिए। थैंक यू।